आइए चलिए बात करते हैं दोस्तों कि हर बदलते मौसम में खांसी जुखाम हो जाता है। खांसी जैसे कि बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन जैसे एलर्जी, गले में खराश, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकते हैं दोस्तों। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाना चाहते, क्योंकि ये जो है इनमें सभी कॉमन परेशानियों के लिए आप मेरे बताए गए घरेलू नुस्खों को अपना सकते हैं। ठीक है, और बताए गए मात्र 7 मिनट में आपको पूरा सभी से खांसी जुकाम से आराम दिलाऊंगा। ये बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहले लेते हैं हम एक अदरक। हमारा जो सबसे पहले हम लेते हैं अदरक का एक छोटा टुकड़ा लेंगे। ठीक है, इस अदरक को जो है हम एक कासने के लिए, जो इसको मतलब कसा जाता है जो, तो इसको हम छोटे छोटे भाग कर लेंगे या फिर इसको इसमें प्लेट में देखो कस लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब प्लेट में जो है हम इसको कस लेते हैं। इसके जब तक इसके बारीक बारीक टुकड़े ना हो जाएं, जब तक हम इसको कसते रहेंगे। अच्छे से हम इसको बिल्कुल बारीक करके कस लेंगे। जब कसते रहेंगे हम इसको, तो ये छोटा सा हमारा ये कसने के बाद हमारा ये अच्छे से कस जाता है और ये हमने कस लिया है, बहुत बारीक बारीक कस लिया है। ठीक है दोस्तों, किसी को भी कितना भी खांसी जुखाम और कफ जा रहा हो, उससे संबंधित मैं आज आपको मात्र 7 मिनट में आराम दिलाऊंगा 100%। तो आइए तो दोस्तों फ्रेंड, बात करते हैं बाद में। जैसे कि हमने ये कंप्लीटली बना लिया है और हमने ये पूर्ण तरीके से घिस लिया है, बारीक बारीक भी कर लिया है, तो हम अब इसके बाद लेंगे जो कि हमारा होता है वो काली मिर्च। तो देखिए कटोरी में दोस्तों ये है काली मिर्च। इस काली मिर्च को दोस्तों हम 20 से 25 दाने लेंगे। इस काली मिर्च के 20 से 25 दाने लेंगे और दोस्तों हम इसको जो है एक कटोरी में दूसरी कटोरी में कर लेंगे। ठीक है, इसको ध्यान देंगे बिल्कुल कैसे कैसे इसको करना है। एक दूसरी ये कटोरी लेंगे और इसमें देखो दोस्तों, मैं इसमें दिखा रहा हूँ आपको कि ये इलायची है। ठीक है, ये इलायची लेंगे और एक खाली कटोरी लेंगे। पहले तो एक खाली कटोरी ली, खाली कटोरी लेने के बाद 20 से 25 दाने इस कटोरी में डाल लेंगे। ठीक है, मेरे बताए गए नुस्खे पर ध्यान दें बिल्कुल सभी। और इसको जो है हम इसमें मिक्स करेंगे बाद में। पहले इसको हम इसमें 4 इलायची के दाने और लेंगे। जब 4 इलायची के दाने हम इसमें डाल लेंगे और ये 20 से 25 दाने काली मिर्च के। ठीक है, इन दोनों को दोस्तों हम जो है किसी चीज़ से तोड़ लेंगे, बारीक करके तोड़ लेंगे। ठीक है, जब हम इस चीज़ को, अब कमेंट करके दोस्त मुझे ये बताएं कि मैं किस चीज़ से तोड़ रहा हूँ। अगर कुछ लोग समझ गए होंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देंगे कि ये क्या है, मान जाऊँगा मैं। तो इससे जो है दोस्तों हम तोड़ लेंगे, बारीक बारीक इसके टुकड़े कर लेंगे। जब हम इसको बारीक बारीक, जब तक ये इसको तोड़ेंगे जब तक ये बारीक अच्छे से बारीक ना हो जाए। ठीक है दोस्तों, जब ये अच्छे तरीके से बारीक हो जाएगा, पूर्ण तरीके से बढ़िया ये इस तरीके से हो जाएगा, तो इसको हम अच्छे तरीके से पहले एक बार देख लेंगे कि देखो ये इस तरीके से हमें बारीक करना है, जिससे कि ताकि ये आसानी से चब जाए, ताकि क्योंकि इसमें काफ़ी मिर्चें सी लगती हैं इसलिए। ठीक है दोस्तों, तो हम इसको जो है अदरक को जो हमने ये बारीक बारीक कसा था, तो इसमें मिक्स कर लेंगे इसको, जो हमारी काली मिर्च है। ठीक है, तो हम इसमें काली मिर्च में और जो हमने अदरक का ये बारीक बारीक जो कसा था, इसमें हम दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये इधर उधर ज़्यादा ना हो जाए। ठीक है, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फिर इसके बाद जो आते हैं दोस्तों, बिल्कुल ध्यान देंगे, इसके बाद जो हम करते हैं, जैसे कि दोस्तों अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें
ठीक है दोस्तों। सो फ्रेंड्स आइए बात करते हैं इसके बारे में। जैसे कि सो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो बड़े डिब्बे में जो है दोस्तों ये जो है गाय का घी है और छोटे में इसमें भैंस का घी है। तो सो दोस्तों ये जो है हम इसमें ज़्यादातर हम इसमें गाय का घी यूज़ करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये जो है हल्का गाय का घी जो होता है हल्का येलो होता है और भैंस का घी जो होता है हल्का थोड़ा वाइट होता है, ठीक है। तो सबसे अच्छा होता है गाय का घी, इसलिए एक मिक्स करके इसको जो है बनाएंगे कि कैसे हमें बनाना है। तो एक तवा लेंगे, गैस ओपन हमने किया, तवा लिया और उस पर हम इसको थोड़ा सा गाय के 1 चम्मच घी लेंगे, गाय का 1 चम्मच जो है घी लेंगे और हम जो है इसको जब तक ये थोड़ा तेज़ हो जाएगा तो इस पे हम डालेंगे, ऐसे डालेंगे और इसको हम तब तक इसको ऐसे चलाएंगे थोड़ा सा ये थोड़ा ठीक हो जाए, ठीक है। इसमें जो है अब हमने 1 चम्मच गाय का घी लिया और इसमें जो है हमने ये जो हमने मिक्स किया था काली मिर्च का और अदरक का जो ये मिक्सर बनाया था दोस्तों हमने, तो ये इसमें जो है डाल देंगे। इसमें डालने के बाद दोस्तों तब तक हम इसको भूनेंगे जब तक ये काला ना पड़ जाए, लेकिन बट दोस्तों इसको चलाते रहेंगे ताकि इसमें जो हमने इलायची डाली थी कूट के तो वो भी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए और अच्छे से इसमें पक जाए, ताकि ये जब तक ऐसे दबा दबा के करेंगे ताकि ये बहुत अच्छे से मिक्स भी हो जाए और अच्छे से ये जो है भुन जाए। जब तक भुने इसे जब तक ये काला ना पड़ जाए। ये 101% सटीक कफ के लिए, खांसी जुकाम के लिए, सूखा धसका जो होता है उसके लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा बता रहा हूँ घरेलू, जो कि हर एक किचन में हर एक घर में मिल जाएगा। मात्र ये जो है मात्र 10 रुपये का नुस्खा है, किसी भी किचन में आपके घर में सबके घरों में मिलेगा। जो ये मेरा बताया हुआ नुस्खा है मात्र 10 रुपये का नुस्खा है, मात्र 7 मिनट में ये आपको तुरंत आराम देगा। ये जो नुस्खा है दोस्तों ये बहुत पुराने ज़माने का नुस्खा है, बड़े बूढ़ों ने बताया है कि इस तरीके से ऐसे करना है। अब ये हमने इसको जो है इसमें कटोरी में ले लेते हैं, ये अच्छे तरीके से भुन गया है, ठीक है। तो सो फ्रेंड्स अब इसको देखते हैं कि इसको ये कैसे यूज़ करना है। अब जो हमें ये यूज़ करना है कैसे इसको खाना है, ठीक है। अब ये हमारा कंप्लीट बन के तैयार हो गया है और हम इसमें जो है ये डाबर का है, देखो ये हनी है दोस्तों, शहद है ये हनी का, ये जो डाबर का शहद है और इसको हम इसमें 1 चम्मच शहद को मिलाएंगे, यानी कि 1 टीस्पून चम्मच ये मिलाएंगे दोस्तों। इसमें जो है 1 चम्मच मिलाएंगे शहद, ठीक है। अब 1 चम्मच इसमें हम शहद मिलाएंगे और जब तक मिलाते रहेंगे जब तक ये अच्छे तरीके से मिक्स ना हो जाए, अच्छे से मिलाएंगे, ठीक है दोस्तों। क्योंकि ये जो है खांसी कितना भी सूखा दस्का हो उसमें बहुत अच्छा बेनिफिट है इसका दोस्तों, ठीक है। अच्छे से इसे ऐसे मिलाएंगे, मिलाते रहेंगे ताकि दोस्तों ये अच्छे से, क्योंकि ये अदरक जो होता है थोड़ा मिर्चें सी लगती हैं इसमें, खाने में थोड़ा सा मिर्चीले होता है, तो इस वजह से इसमें जो है, और शहद बहुत कारगर है इस चीज़ में और अच्छा माना जाता है। ये बहुत पुरानों से नुस्खा बनता आ रहा है दोस्तों, तो इसलिए मैंने सोचा कि आपको बता दें। तो ये गर्म पानी लेंगे, हल्का गुनगुना पानी लेंगे दोस्तों। ये नुस्खा आपको लेना ऐसे है दोस्तों, आधी टीस्पून आपको हल्का निवाए पानी से सुबह और आधा टीस्पून शाम को लेना हल्के निवाए पानी से दोस्तों, ठीक है। और ध्यान रखेंगे कि अगर आपको सूखी खांसी है, हल्का धसका है, अगर आपको कफ है तो 100% आपको ये जो है जो सूखा मैंने पाउडर बना रखा है आप अपने घर पर भी बना सकते हैं। और इसको आधे टीस्पून सुबह हल्का निवाए पानी से और आधे टीस्पून शाम को हल्का निवाए पानी से ले सकते हैं और आपको 100% आपको ये आराम मिलेगा। मैं 100% कह सकता हूं दोस्तों, एक बार आप ये नुस्खा भी आजमा कर देखें। आई होप अगर ये मेरी वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सभी दोस्त सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी प्रेस करें, लाइक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो को। धन्यवाद।